सो हेलो गाइस, आज मैं स्वयं कृष्णा आपके साथ अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहा हूँ फेबर कैसेल कनेक्टर पेन्स। तो चलो स्टार्ट करते वीडियो। और उससे पहले बोलता हूँ प्लीज़ लाइक शेयर और एक चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट, सब्सक्राइब एंड कमेंट डाउन बिलो। कैसे लगा आपको वीडियो कि कमेंट कीजिए, जैसे मैं मेरा वीडियो को और भी थोड़ा मॉडिफाई कर सकता और कुछ नए वर्जन्स भी दिखा सकता। जो चलो स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग। तो ये था, ऐसे आया था तो इसको निकाल दिया। फिर मैं इसको निकालने वाला हूँ। तो ये वाला इसका चिट्टे जो इसके अंदर था, ये पैकेट के अंदर, तो इसको साइड में रखते हैं। फिर ये पेन से आए हैं, पूरा अच्छे से आए हैं पूरा ये। और इसके साथ एक पेंट फॉर क्रिएटिविटी कॉन्टेस्ट का एक कुछ चिट जैसा आया है। तो हम इसको लिखा है यहाँ पर वर्क्स ऑन कलरिंग ऑन पेपर, कार्डबोर्ड एंड चार्ट्स। तो वो तीनों मेरे साथ है। ये है पेपर, ये है चार्ट और ये है कार्डबोर्ड और ये वाला बैक साइड। तो स्टार्ट करते रिव्यू। तो पहले यहाँ पर कुछ टेक्निक्स दिए गए हैं, जैसे आप देख सकते हैं। ये वाला तो इसका इंफॉर्मेशन है और टेक्निक्स कुछ यहाँ पर दिए गए हैं, कैसा टेक्निक कर सकते हैं वो दिया गया है। तो ट्राई करते हैं ये सब टेक्निक को। जो पहले पेपर में ट्राई करते हैं स्क्विगलिंग। अच्छा है, बहुत स्मूथ है। ये वाला था लाइट ब्लू। अभी चलो ऑरेंज स्टार्ट करते हैं। यस, इट इज़ वेरी फाइन और वेरी नाइस। और पीछे भी ज़्यादा मार्क्स नहीं आए हैं, तो मैं इसको बहुत अच्छा लग रहा है। ये अच्छा क्वालिटी का चीज़ है, आई थिंक सो। जैसे आप देख सकते हैं स्क्विगलिंग इससे फैंटास्टिक होता है। फिर पैटर्निंग, चलो पैटर्निंग के लिए पहले ये ड्रॉ कर देता हूँ। पहले वॉल्स जिसके अंदर पैटर्निंग करूँगा। तो पैटर्निंग के लिए इतना वॉल्स काफ़ी है। तो पैटर्न्स चलो ट्राई करते हैं रेड के साथ। वाह, पैटर्निंग भी बहुत अच्छा होता है इससे। और जिसके लाइन्स ज़्यादा पतले नहीं है, ज़्यादा ऊपर करके करना पड़ेगा पतला करने के लिए। फिर शेडिंग कैसे होता है वो अभी देखने जा रहे हैं रेड और ऑरेंज के साथ। ये रेड डाल दिया, जैसे आप देख सकते हैं रेड डाल दिया यहाँ पर थोड़ा सा। और फिर अभी ऑरेंज को दिखाने जा रहे हैं कैसे शेडिंग होता है। सॉरी ब्लू हो गया। चलो ऑरेंज को देखते हैं कैसे शेड होता है। वाह, क्या शेडिंग! अच्छा, वाह, शेडिंग भी अच्छा है। लास्टली पॉइंटिज्म, इससे ट्राई करते हैं। ये भी बहुत अच्छा चलता है राइट, और इसको मिटाने से नहीं मिटता है। तो ये था पेपर में। अभी ये सब को चार्ट में करेंगे। पहले स्क्विगलिंग तो ये ऐसे मिट जाता है, इसलिए अच्छा चार्ट पेपर में ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं चलता है। और फिर नेक्स्ट है पैटर्निंग।
चलो इसमें थोड़ा बड़ा बनाया तो देखते हैं कैसे होता है पैकिंग। वाह, फैंटास्टिक, पैकिंग बहुत अच्छा होता है इससे। और फिर अभी है शेडिंग। ये भी बहुत अच्छा है। ये तो रेड से अच्छा हुआ है। अभी ब्लू से ट्राई करता है कैसा होता है ब्लू से। ये था डार्क ब्लू, फिर इसके ऊपर आएगा लाइट ब्लू। वाह, ये भी बहुत मस्त शेडिंग होता है, प्लस पॉइंटिज्म लास्ट में। ये टिक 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 पॉइंटिज्म। सो ये था चार्ट में। और लास्टली हमारा है अभी कार्डबोर्ड में। तो कार्डबोर्ड में पहले स्क्विगलिंग देखते हैं, मिटता नहीं है, अच्छा है स्क्विगलिंग। स्क्विगलिंग हो गया। फिर अभी पैटर्निंग, पैटर्निंग, पैटर्निंग मस्त होता है। इसे फिर से बोल रहा हूँ क्योंकि ये बहुत, अभी देखते हैं अलग अलग कलर्स का शेडिंग कैसे होता है। तो ये ग्रीन हो गया एक, शेडिंग के लिए थोड़ा थोड़ा लाइट निकालना पड़ेगा। और फिर ये येलो, वाह इससे भी मस्त होता है भाई। मैं बोल रहा शेडिंग और पैटर्निंग का जवाब कोई नहीं दे सकता है। ये कनेक्टर पेंस को। और फिर है हमारा पॉइंटिज्म। सो इस पर ब्लैक से ट्राई करिए। तो हमें बनाता है डूडल। यह डूडल को पॉइंटिज्म करेंगे, कैसे होता है देखते हैं। पॉइंटिज्म कैसे होता है, पॉइंटिज्म या डूडल के लिए हम भी देखते हैं। चलो पॉइंटिज्म इसके लिए ट्राई करते हैं। सो पॉइंट से हम अभी इसको कलर करेंगे। ओके, तो पॉइंटिज्म हो गया है, अच्छा चल रहा है। या चल रहा है, पॉइंटिज्म का तो जवाब नहीं है ये डूडल में। तो इफ आपको डूडल सीखना है ऐसे तो प्लीज़ वेक्स चैनल को जाकर देखिए। मैं भी उससे ही मैं ये डूडलिंग स्टाइल सीखा हूँ। तो ये हो गया पॉइंटिज्म। अभी रहेगा हमारा पैटर्निंग। पैटर्निंग कैसे होता है देखते हैं। वाह फैंटास्टिक, पैटर्निंग भी बहुत अच्छा होता है। अभी है हमारा शेडिंग, जो अभी करने वाला रेड और ऑरेंज के बीच में। वाह
शेडिंग भी बहुत मस्त होता है। और अभी उसके चश्मे को हम देख देते हैं। जो ये है कार्डबोर्ड में इसका इफेक्ट, और ये है इसमें, और फिर ये है पेपर में। तो कमेंट डाउन बिलो विच वन इज द बेस्ट। और थोड़ा पास से देखना है तो देखिए, ये है कार्डबोर्ड, ये है चार्ट पेपर, एंड ये है मेरा पेपर। तो इसके पीछे छाप, इसके पीछे ज़्यादा कुछ छाप नहीं, और इसके पीछे छाप कुछ भी नहीं। तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो। और थोड़ा टाइम देता है देखने के लिए कौन सा अच्छा है आपको। सो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो कौन सा अच्छा लगता है आपको और कौन सा नहीं। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड कमेंट डाउन बिलो किस पेपर में अच्छा लगता है, या चार्ट पेपर में अच्छा लगता है, या कार्डबोर्ड में अच्छा लगता है कनेक्टर पेन्स। एंड आई गिव दिस कनेक्टर पेन्स ए ग्रेट लाइक। सो इफ यू कैन बाय, तो इसका 115 वाला सेट मिलता है, उसका रिव्यू मैं नेक्स्ट मंथ करूँगा। और नेक्स्ट मंथ में और बहुत सारे रिव्यू करने जा रहा हूँ, क्योंकि ये मंथ मेरा एग्ज़ाम चल रहा है, उसलिए मैं ज़्यादा रिव्यूज़ कर नहीं सकता हूँ। तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड गुड बाय एंड नमस्ते।